नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक। स्वागत करता हूँ मैं आपका हमारे चैनल पे। इसका नाम है स्टडी फास्टर 24/7। दोस्तों, अगर आपने इलाहाबाद हाई कोर्ट का एग्ज़ाम दिया है, ग्रुप सी या फिर स्टेनो का एग्ज़ाम दिया है, तो आपको टाइपिंग से रिलेटेड काफ़ी कन्फ्यूजन्स होंगे। इससे रिलेटेड मैंने 2 वीडियोज़ पहले अपलोड कर चुके हैं, लेकिन उसमें क्या है कि कन्फ्यूजन बहुत बच्चों को है। आप कमेंट कर रहे हैं, मैं उसका जवाब भी दे रहा हूँ, लेकिन कन्फ्यूजन अभी काफ़ी कुछ बना हुआ है। तो सोचा क्यों ना इन कन्फ्यूजन्स को लेकर एक वीडियो और बना दिया जाए। तो मैं इस वीडियो को आपके साथ सामने लेकर आया हूँ। इससे उस दावा करता हूँ कि सारे कन्फ्यूजन आपको क्लियर हो जाएंगे। कोई भी कन्फ्यूजन होगा तो मैं फिर आपको बताऊंगा। कोई भी वीडियो बनाना होगा भविष्य में तो मैं आपके लिए फिर बना के लाऊंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखिए, पूरा देखिए, अंत तक देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए। तो दोस्तों देखिए, आपको कन्फ्यूजन क्या क्या हो सकती है। तो आपके सामने कुछ लाइनें लिखी हुई हैं, 10 कन्फ्यूजन जो हैं अभी जो सामने निकल के आ रही हैं वो आपके सामने हैं। पहला देख लीजिए, टाइपिंग हिंदी या अंग्रेजी में किस भाषा में होगी या फिर दोनों में होगी, सबसे बड़ी कन्फ्यूजन। उसके बाद हिंदी टाइपिंग किस फॉन्ट पर होगी, टाइपिंग ऑनलाइन होगी या फिर ऑफलाइन, टाइपिंग का मैटर कैसा होगा, टाइपिंग स्पीड ज़्यादा रही तो क्या अधिक मार्क्स मिलेंगे, कीबोर्ड किस भाषा में प्रिंटेड होगा, यानी कि कीबोर्ड की जो बटन्स होंगी वो किस भाषा में होंगी, कीबोर्ड बैक स्पेस का प्रयोग होगा कि नहीं, क्या हम बैक स्पेस का प्रयोग कर सकते हैं, टाइपिंग में डेमो मिलेगा कि नहीं, क्या टाइपिंग में नेगेटिव मार्किंग होगी, टाइपिंग में कम से कम कितने मार्क्स लाने ज़रूरी हैं। तो ये सारी कन्फ्यूजन्स हैं जो बच्चों को हो रही हैं। तो मैं इन्हीं कन्फ्यूजन्स को लेकर ये वीडियो आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। आप इसको देखिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। और मुझे आप अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप मुझको अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपके सामने ये नोटिफिकेशन का टाइपिंग से रिलेटेड पेज सामने दिख रहा है। नोटिफिकेशन ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, उसी का ये पेज है जिसमें टाइपिंग के बारे में लिखा हो। तो स्टेज 2 कंप्यूटर टाइप टेस्ट है, ये देखिए आप। तो इसमें क्या लिखा है, हिंदी इंग्लिश कंप्यूटर टाइप टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ ग्रुप सी क्लर्कियल कैडर शैल बी हेल्ड ऑन द डेट टू बी notified after the declaration of the result of stage 1 written examination. That candidate will be provided a passage of approximately 250 words for Hindi computer test to be typed within 10 minutes on computer. तो अब देखिए, सबसे बड़ी कन्फ्यूजन क्या हो रही है कि टाइपिंग हिंदी में होगी या इंग्लिश में होगी या फिर दोनों भाषाओं में होगी। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, हिंदी स्लैश इंग्लिश। सबसे बड़ी कन्फ्यूजन बच्चों को ये है कि स्लैश लगा है, इसका मतलब ये है कि दोनों में से कोई एक। तो पिछले बार जो टाइपिंग हुई थी उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा ही लिखा था, लेकिन हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइपिंग देनी है। ये स्लैश आप नज़रअंदाज कीजिए, आपको दोनों में टाइपिंग प्रैक्टिस करनी है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो आपको जैसा कि लिखा है, हिंदी में 250 वर्ड्स होंगे और 10 मिनट में आपको ये टाइपिंग करनी होगी। 250 वर्ड लगभग होंगे और आपको 10 मिनट में टाइपिंग करनी है। आगे देखिए क्या लिखा है, सिमिलरली कैंडिडेट्स विल बी प्रोवाइडेड ए पैसेज ऑफ 300 वर्ड्स फॉर इंग्लिश कंप्यूटर टाइप टेस्ट टू बी टाइप्ड विद इन 10 मिनट्स ऑन कंप्यूटर। तो 300 वर्ड इंग्लिश के होंगे लगभग और 10 मिनट की टाइपिंग होगी। अब दूसरी बात थी कि टाइपिंग जो है कंप्यूटर पर होगी, तो लेकिन क्या मैटर जो है वो कंप्यूटर पर लिखा होगा, स्क्रीन पर लिखा होगा आपकी, या फिर पेपर में मिलेगा। तो ये रूल पहले अलग था, पिछली बार चेंज कर दिया गया था। पिछली बार क्या हुआ था, अचानक जब एडमिट कार्ड आए तो कैंडिडेट्स को मालूम हुआ कि हमको जो है स्क्रीन पर नहीं मिलेगा मैटर, मैटर जो होगा वो आपको पेपर में प्रिंटेड दिया जाएगा, उसी पेपर से आपको देख कर टाइपिंग करनी है। आगे देखिए, ओनली इन स्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट मंगल फॉन्ट विल बी यूज्ड इन हिंदी टाइपिंग हिंदी कंप्यूटर टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर द टेस्ट शैल बी कंडक्टेड इन ऑनलाइन मोड ऑन कंप्यूटर एंड कंटेंट्स शैल बी प्रोवाइडेड ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन। अब यहाँ पर देखिए, इस बार क्या लिखा है, कंटेंट शैल बी प्रोवाइडेड ऑन कंप्यूटर स्क्रीन। इस बार ये फिर से चेंज किए हैं। पिछली बार क्या था, ये ऐसा कुछ नहीं लिखा था, लेकिन जब एडमिट कार्ड आया तो एडमिट कार्ड में लिखा था, एडमिट कार्ड अभी आपको दिखा दूंगा कि निर्देश क्या थे। तो उसके आधार पर तब बच्चों को मालूम चला कि जो मैटर होगा वो प्रिंटेड मिलेगा पेपर पे, तो वो प्रिंटेड पे मैटर देखकर आपको टाइपिंग करनी है। लेकिन इस बार क्या हुआ कि ये नोटिफिकेशन में पहले ही लिख दिए हैं कि कंटेंट शैल बी प्रोवाइडेड ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन, कंप्यूटर स्क्रीन में कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। तो आपको जो प्रैक्टिस करनी है वो कंप्यूटर स्क्रीन के आधार पर करनी है, क्योंकि आप मेरा कहना मानिए तो आप दोनों में
करिए, क्योंकि कम चेंज कर दें कुछ पता नहीं चलता, काफ़ी कन्फ्यूजन रहती है। पिछली बार भी जब फ़ॉन्ट चेंज किए थे काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम हुई थी। तो आप हर तरीके से अपने आप को प्रिपेयर रखिए, क्या पता कब रूल चेंज हो जाएं और आपको तकलीफ़ का सामना करना पड़े। तो आपको ये चीज़ तो क्लियर हो गई कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में करनी है। उसके अलावा जो मैटर होगा वो कंप्यूटर पर मिलेगा, जैसा कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है। हिंदी इंग्लिश दोनों में टाइपिंग करनी है। लगभग 300 वर्ड इंग्लिश के और 250 वर्ड लगभग हिंदी के होंगे, जो 10-10 मिनट में आपको टाइप करने हैं। पिछली बार क्या था कि जो मैटर था वो काफ़ी कम था, जैसे इंग्लिश में 300 था, 300 लिखा है तो उसमें 300 से काफ़ी कम वर्ड्स थे, और हिंदी में 200 के लगभग ही थे। मतलब हिंदी में 200 के लगभग थे और इंग्लिश में 250 के लगभग थे, तो काफ़ी कम था। तो उसमें रूल ये भी था कि अगर आप 10 मिनट के अंदर टाइप कर लिए हैं तो आप फिर से वही पैसेज दोबारा टाइप कीजिए। यानी कि आपने अगर पूरा पैसेज जो है 8 मिनट में कर लिया है तो बाकी बचे 2 मिनट आपको बैठना नहीं है, वही मैटर आपको फिर से टाइप करना है। अब आगे देखते हैं। अब आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है एडमिट कार्ड। पिछली बार जो एडमिट कार्ड आया था टाइपिंग का, उसका आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं। तो इसमें बाकी निर्देश जो हैं तो सेम है जैसा कि हर एग्ज़ाम में होते हैं, लेकिन चौथा निर्देश आप देखिए इसमें क्या लिखा है। हिंदी में आपको पढ़ के सुना देता हूँ। प्रश्न पत्र भरने के बाद किसी भी अभ्यर्थी को टंकण परीक्षा में मुद्रित अभिलेख में हस्ताक्षर किए बिना परीक्षा केंद्र छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, प्रश्न पत्र भरने के बाद ये नई चीज़ लिख के आई थी। जब एडमिट, सभी बच्चे क्या है कि स्क्रीन के अकॉर्डिंग टाइपिंग कर रहे थे, लेकिन जब एडमिट कार्ड आए तो पता चला कि उनको स्क्रीन पर मैटर नहीं मिलेगा। उनको जो मैटर मिलेगा वो प्रश्न पत्र, जैसा कि इसमें लिखा है, तो पेपर में मिलेगा। अब बच्चों ने टाइपिंग पेपर पर स्टार्ट की, सीधा सीधा 10 वर्ड प्रति मिनट की टाइपिंग घट के आ रही थी। तो मैं इस बार भी आपसे कहना चाहूँगा कि आप जब टाइपिंग करें तो हर तरीके से अपने आप को प्रिपेयर रखें, पेपर पर भी और स्क्रीन पर भी। हर तरीके से आपको खुद को प्रिपेयर रखना है। कब क्या पता टाइपिंग जो रूल है वो चेंज हो जाए और आपको तकलीफ़ का सामना करना पड़े। तो ये एडमिट कार्ड है, जो स्क्रीनशॉट है एडमिट कार्ड का, जो पिछली बार टाइपिंग के लिए आया था। ये बाकी और दूसरा पेज है उसका, आप इसको निर्देश स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर वीडियो में ही आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं। बाकी जो आपकी कन्फ्यूजन्स हैं ये अभी इसमें देख लीजिए, जो लास्ट का 9 और 10 नंबर। तो इसमें देखिए लिखा है, अंग्रेजी टाइपिंग प्रश्न पत्र में 300 शब्दों का एक अनुच्छेद होगा और टाइपिंग 10 मिनट की होगी। और 10 नंबर में देखिए, हिंदी टाइपिंग प्रश्न पत्र में 250 शब्दों का एक अनुच्छेद होगा और टाइपिंग 10 मिनट की होगी। ये पिछली बार की टाइपिंग का एडमिट कार्ड में निर्देश लिखा हुआ है, लेकिन मैटर वहाँ पर जैसे 300-250 वर्ड लिखा है तो उसमें भी काफ़ी कम वर्ड आए थे। 300 के बदले 250 थे, 250 के बदले लगभग 200 वर्ड थे। तो आपको रिपीट करना था, फिर से वही मैटर जो है वही फिर से उसी को टाइप करना था। और 11 नंबर वाला निर्देश देखिए, हिंदी टाइपिंग के लिए केवल अंग्रेजी कीबोर्ड प्रदान किया जाएगा। जो आपको कीबोर्ड मिलेगा उसमें क्वालिटी कीबोर्ड होगा, उसमें इंग्लिश के ही अक्षर अल्फ़ाबेट लिखे होंगे, उसमें हिंदी के अल्फ़ाबेट नहीं लिखे होंगे। ये आपको ध्यान रखना है। आपको टाइपिंग प्रैक्टिस करनी है, कीबोर्ड देखना वैसे भी नहीं है, तो हिंदी में हो या कुछ भी ना लिखा हो तो आपसे उसको कोई मैटर नहीं करता। अब कोई बचा हो कन्फ्यूजन तो वो देख लेते हैं। हिंदी टाइप पहला जैसे कन्फ्यूजन थी, हिंदी टाइपिंग हिंदी या अंग्रेजी में किसी एक भी भाषा में होगी या दोनों, ये तो क्लियर हो चुका, दोनों में होगी। टाइपिंग किस फॉन्ट पर होगी, तो इंस्क्रिप्ट लेआउट पर होगी, मंगल फॉन्ट पर होगी। ये आपको क्लियर करना होगा। हिंदी जो है, हिंदी टाइपिंग मंगल फॉन्ट और इंस्क्रिप्ट लेआउट पर होगी। अगर मैंने इस पर 2 वीडियोज पहले ही बना दिए हैं, आप उसको देखिए। अगर फिर भी कन्फ्यूजन बनती है, भविष्य में कोई वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं ज़रूर बनाऊँगा। आप कमेंट करके हमें बताएं किस टाइप का आपको वीडियो चाहिए टाइपिंग से रिलेटेड, तो मैं उनको बनाऊंगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो वीडियो बने तो आपको समय पर मिल जाए, आपकी तैयारी समय पर बेहतर तरीके से हो पाए। अब तीसरा नंबर क्या है, टाइपिंग ऑनलाइन होगी या फिर ऑफलाइन। तो टाइपिंग ऑनलाइन होगी, कंप्यूटर पर होगी। और जैसा कि इस बार की नोटिफिकेशन में लिखा है कि टाइपिंग का जो मैटर है वो आपको स्क्रीन पर प्रोवाइड किया जाएगा। इसके बाद चौथा नंबर, टाइपिंग का मैटर कैसा होगा, ये आपको अभी शेष है बताना। तो टाइपिंग का मैटर जो है बहुत ही ईजी था। अगर 250 वर्ड में देखें तो शायद 4-5 वर्ड रहे होंगे जो कठिन आप कह सकते हैं, बाकी मैटर बहुत ईजी था। उसमें आपको कोई तकलीफ़ होने वाली नहीं है, लेकिन आपको हर तरीके से खुद को प्रिपेयर करना पड़ेगा। अब 5 नंबर का देखिए, टाइपिंग स्पीड ज़्यादा ही तो क्या अधिक मार्क्स मिलेंगे। कमेंट करके बच्चों ने पूछा है कि क्या वाकई में ऐसा हो सकता है कि 25 मार्क्स की है टाइपिंग है, जैसे एक भाषा में 25-25 मार्क्स की है, तो क्या
अगर आपने बहुत बेहतरीन टाइपिंग कर दी तो क्या ज़्यादा मार्क्स मिल पाएंगे? तो नहीं, क्योंकि मैक्सिमम मार्क्स पहले ही तय तय हैं कि 25-25 मार्क्स मिलने हैं, तो उतने ही मिलेंगे, इससे ज़्यादा नहीं मिल सकते, आप चाहे जितनी अच्छी टाइपिंग कर लें। बस ये होगा कि आपकी अगर एक्यूरेसी सही नहीं है तो आपको वो हेल्प करेगी, ज़्यादा टाइपिंग करके आएंगे तो मैक्सिमम मार्क जो है आपको पाने में हेल्प मिलेगी उससे। अब छठा नंबर देखिए, कीबोर्ड किस भाषा में प्रिंटेड होगा? तो कीबोर्ड जो है वो इंग्लिश में ही प्रिंटेड होगा। एडमिट कार्ड के जो आपको दिखाया उसमें लिखा है साफ साफ, हिंदी में नहीं होगा वो कीबोर्ड। आगे बैक स्पेस का प्रयोग होगा कि नहीं, ये सबसे बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बैक स्पेस, इसको आपको ध्यान से सुनिए। बैक स्पेस जो है आपको प्रयोग करने का मिलेगा, फुल प्रयोग करने का मिलेगा। आप चाहे जितनी बार बैक स्पेस दबाएं, लेकिन याद रखिए बैक स्पेस दबाने पर आपकी स्पीड काफ़ी कम हो जाती है। इसलिए आप जितनी भी प्रैक्टिस कीजिए बिना बैक स्पेस की ही प्रैक्टिस कीजिए। आप उम्मीद रखिए अपने आप से कि टाइपिंग जब कर रहे हैं तो बैक स्पेस का प्रयोग करना ही ना पड़े, क्योंकि बैक स्पेस का खुली छूट होगी इसमें कि आप बैक स्पेस कितना भी दबाएं, लेकिन जितना ही बैक स्पेस दबाएंगे आप एक्यूरेसी तो मेंटेन कर ले जाएंगे, लेकिन टाइपिंग स्पीड बिल्कुल ही आप घटा देंगे। इसलिए बैक स्पेस के बिना आप प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए। उसके बाद 8 नंबर देखिए, टाइपिंग में डेमो मिलेगा या नहीं? तो टाइपिंग में डेमो ऑफिशियली नहीं है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट खुलेगी या सॉफ्टवेयर खुलेगा जिसमें आपको टाइपिंग करनी है और वहाँ पर आपको डेमो इसमें मिल जाएगा, तो ऑफिशियल नहीं है। लेकिन अनऑफिशियली कंप्यूटर जो सेंटर होते हैं जहाँ पर टाइपिंग होती है वो अनऑफिशियली आपको टाइमिंग दे देते हैं कि आप इतनी देर है भी टाइपिंग होनी है तो आप तब तक इसी स्क्रीन पर टाइपिंग कर सकते हैं। तो वो अनऑफिशियली वो आपको मौका दे देते हैं। लेकिन अगर ऑफिशियली बात करें तो ऑफिशियली डेमो नहीं मिलता है। उस जो टाइम पीरियड वो देते हैं टाइपिंग करने के लिए, तो उसमें आप अपना कीबोर्ड भी चेक कर सकते हैं सही है कि नहीं है। अगर सही नहीं है तो उसको चेंज कर सकते हैं। तो अनऑफिशियली आपको डेमो मिल जाएगा, ऑफिशियली नहीं मिलेगा। इसके बाद है, क्या टाइपिंग में नेगेटिव मार्किंग होगी? कुछ एग्जाम्स होते हैं टाइपिंग के तो उसमें नेगेटिव मार्किंग हो जाती है कि अगर लिमिट से ज़्यादा वर्ड आपने गलत टाइप कर दिया तो उसमें नेगेटिव मार्किंग होने लगती है। तो इसमें ऐसा नहीं है, आप टाइपिंग कीजिए, अच्छे से कीजिए, नेगेटिव मार्किंग नहीं मिलेगी। लेकिन जितना टाइप करेंगे उसी आधार पर आपको मार्क्स मिलेंगे। उसके बाद है, टाइपिंग में कम से कम कितने मार्क्स लाने ज़रूरी हैं? तो इसमें कोई प्रावधान नहीं है, आप कितने भी मार्क्स लेके आएँ, क्योंकि जो मार्क्स मिलेंगे उसके आधार पर और रिटेन के मार्क्स के आधार पर आपको मेरिट में जगह मिलेगी। अगर आपके मार्क्स कम हैं तो आप बाहर हो जाएंगे, ज़्यादा हैं तो आप अंदर हो जाएंगे, लेकिन मिनिमम मार्क्स की इसकी कोई ज़रूरत नहीं। जैसे कि इस बार क्या है कि सबके मार्क्स, पेपर इजी है तो सबके मार्क्स बहुत ज़्यादा होंगे रिटर्न में। तो जहाँ पर टाइपिंग में आपको अधिक से अधिक लाने हैं, 25 में 25 आ जाएँ तो बहुत अच्छी बात है। तो लेकिन अगर कम की बात करें तो कम उसका कोई प्रावधान नहीं है कि आपको 25 में 10 लाने ही लाने हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आपको कितने भी मार्क्स आप ले आएँ उसी आधार पर मेरिट बनेगी। ज़्यादा मार्क्स लाएंगे तो तभी आप श्योर हैं टाइपिंग के लिए। तो दोस्तों ये रही सारी कन्फ्यूजन जो आपको मैंने सॉल्व करने की कोशिश की है। अगर आप वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। टाइपिंग से रिलेटेड समय समय पर वीडियोज़ बनाता रहूँगा, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको वीडियो समय पर मिलते रहें। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर करना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद।